Hi everyone, myself Divya Tamrakar and today I am explaining chapter number 23 Pochampalli from class 4 EVS textbook. So here we learn that from where Pochampalli sari is belong and it's look like just the same as you see in this picture. This pink and yellow combination is the type of Pochampalli sari design. Okay. So let's start. Vani and Prasad live in a village called Muktapur. Then their home is always filled with bundle of bright color threads. Their mother and father and everyone else in the family are weavers. The weaving that they do is very beautiful and special. So here a brother and sister, their name is Vani and Prasad. They are living in a village called Muktapur. Unka ghar hamesha colorful threads ke bundle se bhara hua hota tha. So student, what is the meaning of thread? You have to give answer in the comment section. Uske Vani aur Prasad ke ghar mein जितने भी लोग थे, फैमिली में जितने भी लोग थे, वो सबके सब वीवर्स थे. वो बहुत सुंदर और बहुत स्पेशल तरीके से वीव करते थे. मुक्तापुर विलेज इज इन द पोचमपल्ली डिस्ट्रिक्ट और टाउन ऑफ आंध्र प्रदेश और तेलंगाना. मोस्ट ऑफ द फैमिलीज इन दिस डिस्ट्रिक्ट आर वीवर्स. दिस इज वाई द स्पेशल क्लॉथ दे वीव इज कॉल्ड पोचमपल्ली. So here we know that why it's called Pochampalli, because it's made in a Telangana district and the district name is Pochampalli. Andhra Pradesh and Telangana is the same. So Andhra Pradesh mein ek town hai, ek district hai jiska naam hai Pochampalli. Wahan pe ye weave karte hain saadiyan, is wajah se unka naam साड़ियों का पोचमपल्ली बन पड़ गया है. इस डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी फैमिलीज रहती है, मोस्ट ऑफ द फैमिली सबके सब वीवर्स ही हैं. ये एक स्पेशल तरीके का क्लॉथ वीव करते हैं, इस वजह से इनका नाम पोचमपल्ली है उस क्लॉथ्स का. सो द विलेजर्स हैव बीन डूइंग दिस वर्क सिंस अ लॉन्ग टाइम. वानी एंड प्रसाद पेरेंट्स लर्न वीविंग फ्रॉम देयर एल्डर्स. As you know, कुछ भी जो नई चीज़ें होती है या पुराने ट्रेडिशंस होते हैं, वो हम अपने एल्डर से ही सीखते हैं. सो इस विलेज में, पोचमपल्ली के विलेज में, ये साड़ी बनाने का काम बहुत पुराना था. वाणी और प्रसाद ने भी ये वीविंग का वर्क अपने पेरेंट्स से सीखा था और उनके पेरेंट्स ने अपने पेरेंट्स से. सी दिस इज़ द पिक्चर दैट शोन हाउ पोचमपल्ली साड़ी हैज़ वीव. Firstly, they are buy a thread from the market. Then they are untangle the thread and also they soaked the thread in the hot water. गर्म पानी में उसको डुबो कर रखते हैं, सारे dirt और stain निकालते हैं. Then उनके bundles बनते हैं जिनको looms में डाला जाता है. एक type का weaving का जो machine होता है वो अलग होता है. सी दिस इज़ द वीविंग मशीन. यू कैन सी इज दिस मशीन क्लियरली इन योर बुक ऑल्सो. सो उसके बाद वन बाय वन उस थ्रेड को रखा जाता है, उसके बाद में ही ये साड़ी बनकर रेडी होती है. सो दैट इज़ द प्रोसेस ऑफ मेकिंग पोचमपल्ली साड़ी. नाउ वानी एंड प्रसाद ऑल्सो हेल्प देयर पेरेंट्स After coming back from school. This weaving requires hard work and many different things have to be done before actually weaving. Vani aur Prasad भी स्कूल से आने के बाद अपने पेरेंट्स की हेल्प करते थे. ये जो वीविंग का वर्क होता है, ये बहुत हार्ड वर्क होता है. इसको करने के लिए बहुत पेशेंस की भी ज़रूरत होती है और हार्ड वर्क की भी ज़रूरत होती है. So now we learn how to make Pochampalli sari from thread to cloth.
Father bring bundles of thread from Pochampally city. Mother then put this thread in boiling water to wash away the dirt and stain. Then everybody work to dye the thread with bright colors. This thread are then dried and rolled into bundles. These bundles are put on to looms and the cloth is woven. Silk cloth and silk sari are woven from the silk thread. Cotton thread is used to weave cotton sari, cloth, sheets, etc. The loom has many needles. The size and the number of the needle change according to the design. The weavers weave the beautiful Pochampally sari in bright colors. Through their tradition craft, they have made their region world famous. सो जैसे पिक्चर्स को मैंने डिस्क्राइब किया था सेम स्टेप्स होते हैं. सबसे पहले वाणी और प्रसाद के फादर मार्केट से थ्रेड लेकर आते हैं पोचमपल्ली सिटी से. वो विलेज में रहते हैं सो सिटी एरिया में जाकर वो थ्रेड लेकर आते हैं. उनकी मॉम उस थ्रेड को बॉइलिंग वाटर में डिप करके वॉश करती है क्योंकि उनसे सारे डर्ट और स्टेन निकल जाए. आफ्टर दैट वो उनकी फैमिली में जितने भी लोग होते हैं सब थ्रेड को ब्राइट कलर में डाई करने के लिए हेल्प करते हैं. देन उस बंडल को ड्राई करके सॉरी थ्रेड्स को ड्राई करके बंडल में रोल करके रखा जाता है. दिस बंडल आर टू पुट्स ऑन द लूम. लूम इज़ अ टाइप ऑफ मशीन वेयर दे वूवन द क्लॉथ. सिल्क साड़ियों के लिए सिल्क थ्रेड की ज़रूरत होती है. कॉटन थ्रेड से कॉटन की साड़ियाँ बनाई जाती हैं, क्लॉथ बनाए जाते हैं, बेडशीट बनाई जाती है और भी बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं. जो लूम होता है उसमें डिफरेंट टाइप्स के निडल्स होते हैं. सो व्हाट डू यू मीन बाय द निडल्स? ऑल्सो गिव मी द आंसर इन द कमेंट सेक्शन. व्हाट इज़ निडल? सो उनका साइज और नंबर अकॉर्डिंग टू डिज़ाइन चेंज होता है. किसका? निडल का. और जो वीवर्स होते हैं वो ब्राइट कलर की ब्यूटीफुल पोचमपल्ली साड़ी वीव करते हैं. सो इस तरीके का ये जो उनका ट्रेडिशन है साड़ी बनाना, इससे वो वर्ल्ड फेमस होते हैं. कौन? पोचमपल्ली की सिटी में रहने वाले, टाउन में रहने वाले लोग. अ क्राफ्ट इन डेंजर. ये जो पोचमपल्ली का क्राफ्ट है अब ये डेंजर कंडीशन में आ चुका है. वाई? आई विल एक्सप्लेन इट. Great skill is needed to weave such a special sari. It also take many days of hard labor. After all this, it is difficult to get a good price for this sarees. Silk is becoming expensive day by day. Big shopkeepers give very little money for the sarees, though they themselves sell them at a very high price. This is why many weavers are giving up their family craft. Many are leaving their village to work as labor in big cities. We need to solve this problem by helping them get a better price. Otherwise, this precious craft will be lost forever. इस जैसे कि हमने पूरा पढ़ा, ये इस साड़ी को वीव करने के लिए बहुत हार्ड वर्क की ज़रूरत होती है और इसके लिए बहुत अच्छे स्किल्स भी चाहिए होते हैं. सो ये दोनों चीज़ें जो हैं ये वो करते हैं, वो जो वीवर्स हैं वो करते हैं. बट होता ये है कि जब वो बड़े शॉप्स में या शॉपकीपर्स के पास जाते हैं अपनी साड़ी सेल करने के लिए, सो उनको उनके हार्ड वर्क का, उनके स्किल का उतना पैसा नहीं मिलता जितना उनको रिक्वायर होता है या जितना उनका बनता है. इतना हार्ड वर्क का जितना पैसा पे होना चाहिए उतना वो नहीं हो पाता. उनके जाने के बाद जो शॉपकीपर्स होते हैं वो कस्टमर को उससे भी ज़्यादा प्राइस में साड़ी बेचते हैं. सपोज़ अगर मैंने साड़ी वीव की है, मैंने हार्डवर्क किया, साड़ी एक वीव की, उसको शॉपकीपर में जाकर मैंने 200 रुपीज़ में सेल किया. अब मेरे जो हार्डवर्क का सैलरी है या पे है वो 200 रुपीज़ पे हुआ मुझे मेरे हार्ड वर्क का. लेकिन जो बिग शॉपकीपर्स है जिसको मैंने साड़ी सेल की, वो कस्टमर को साड़ी सेल करेंगे 800, 900, 1200 अकॉर्डिंग टू द डिज़ाइन.
एकदम फाइन डिज़ाइन रहा तो वो 1200-1500 तक भी सेल करते हैं, और अगर थोड़ा सा भी उसमें डिफेक्ट रहा छोटा सा भी, सो 800 या 900 में भी वो साड़ी सेल होती है। बट वीवर्स को उनको कितना पे हुआ? सिर्फ 200। सो उनका जो पूरा हार्ड वर्क है वो तो वेस्ट हो गया, उतना उनको पे नहीं हुआ, सारा का सारा प्रॉफिट शॉपकीपर्स को ही मिल गया। तो इस वजह से ही वीवर्स की अब जो जनरेशन आ रही है, अब जो फैमिली आ रही है, वो इस क्राफ्ट को अडॉप्ट नहीं करना चाहते। वो पोचमपल्ली टाउन को छोड़कर बड़ी बड़ी सिटीज़ में जाना शुरू कर रहे हैं ताकि वहाँ पर वो एज अ लेबर वर्क कर सके, क्योंकि उसमें ज़्यादा सैलरी और ज़्यादा पे होता है उनको उनके वर्क का एज़ कंपेरिजन टू देयर हार्ड वर्क ऑन द साड़ी। सो हमें इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालना चाहिए बाय हेल्पिंग देम टू गेट देम अ बेटर प्राइस फॉर देयर हार्ड वर्क। अदरवाइज ये जो प्रीशियस क्राफ्ट है ये कभी ना कभी ख़त्म हो जाएगा, और हमेशा के लिए ये जो क्राफ्ट है ये ख़त्म हो जाएगा, हमें ये नहीं देखने मिलेगा। सो स्टूडेंट, हियर इज़ द एक्सप्लेनेशन ऑफ द चैप्टर नंबर 23, पोचमपल्ली। I hope you will understand the chapter, what the author want to say with us and share with us. I'll ask you some question in the between the chapter explanation. You have to give the answer in the comment section with your name. So if you like my video and if you watch this video, you have to press like button and subscribe my channel for new videos. Thanks for watching.